ना दरवाजे खोल पाता हूं, ना खिड़कियां। एक काव्यात्मक आत्मस्वीकृति। प्रस्तावना। कभी हवाएं सिर्फ हवाएं हुआ करती थीं, ताजगी लाती, गीत सुनाती, बचपन की तरह मासूम होती। खिड़कियां और दरवाजे बस रास्ते नहीं थे, वो जिंदगी के संवाद थे, बाहर से भीतर आने वाले उजालों के पुल। पर आज जब हमने अपने ही मन में अविश्वास, डर और द्वेष को बसा लिया, तो हवाओं ने भी दस्तक देना छोड़ दिया। इस कविता में वही भीतर बाहर का संघर्ष, वही विश्वास के टूटे तंतु और एक संवेदनशील आत्मा की सच्ची स्वीकारोक्ति है, जिसका शीर्षक है ना दरवाजे खोल पाता हूं, ना खिड़कियां। पंक्तियां इस प्रकार हैं। बचपन में था मेरा एक छोटा सा घर, जहां दीवारें चुप रहती थीं और खिड़कियां बोलती थीं। हर खिड़की से आती थी कुछ बेपरवाह हवाएं, जो कभी बालों से खेलती थीं तो कभी कानों में मासूम कहानियां कह जाती थीं। तब न घर के मुख्य द्वार डराते थे, न ताले जरूरी लगते। खुला मन, खुली हंसी और खिड़कियों से भीतर आते थे बस धूप, गीत और बच्चों की किलकारियां। आज घर बड़ा है, दीवारें ऊंची, दरवाजे भारी, और खिड़कियां वे अब भी हैं, पर चुप हैं, गूंगी हैं, उन पर पर्दे लटकते हैं और डर के कांच चढ़े हैं। अब जो हवा भीतर आती है, वो साथ लाती है कटु वचन, असहिष्णु विचार, नफरत की गंध, जो मन को सुकून नहीं, बेचैनी देती है। ना मैं दरवाजे खोल पाता हूं, ना खिड़कियां, क्योंकि यह बंद होना एयर कंडीशन सुविधा नहीं, बल्कि विषाक्तता से बचने की एक विवश कोशिश है। इसीलिए चाहे दिन हो या रात, अब मैं अपने घर की खिड़कियां और दरवाजे बंद रखता हूं, क्योंकि खुले दरवाजों व खिड़कियों से सिर्फ धूप नहीं आती, अब दर्द भी भीतर घुस आता है। अब दर्द भी भीतर घुस आता है। आप सभी श्रोताओं एवं पाठकों का हृदय से धन्यवाद कि आपने इस संवेदनशील विचार प्रवाह को अपने हृदय से सुना और आत्मसात किया। यह काव्य न दरवाजे खोल पाता हूं न खिड़कियां के रचयिता हैं डॉक्टर विभाष चंद्र झा। विचारों की वीणा पर शब्दों का राग सजाते हुए, यदि आपने इस प्रस्तुति में कुछ भी मन को छू लेने वाला पाया हो, तो कृपया हमारे चैनल A1 थॉट्स 9550 को सब्सक्राइब करें और इसे अपने उन अपनों संग साझा करें जिनके दिलों में भी कोई दरवाजा अथवा खिड़की आजकल चुपचाप है। आपका एक प्रोत्साहन हमारी नई रचनाओं के द्वार खोल सकता है। शायद कभी कोई खिड़की या दरवाजा फिर से गुनगुना उठे, शायद कभी कोई खिड़की या दरवाजा फिर से गुनगुना उठे।